मैंने वो भी करके देख लिया, ऐसा ही रहा तो मेरे बच्चे मर जाएंगे। मैं तुमसे विनती करने आई हूँ, मुझे रास्ता बताओ। मैं भी माँ हूँ, तुम्हारा दुख मैं समझ सकती हूँ और तुम्हारे बच्चों को खुश करने के लिए मैं अपने बच्चों की बलि दे सकती हूँ। इतना भी नहीं कर सकती तो मेरी दोस्ती करने का क्या फायदा। मेरे बच्चों को ले जाओ, मेरे बच्चों को खुशी खुशी अपने साथ ले जाओ, मैं कुछ नहीं कहूँगी। ये कहते हुए सोना चिड़िया रोने लगी। नहीं दोस्त, तुम अपने बच्चे नहीं दोगी मुझे। दोस्ती के लिए ये नहीं करना है। हमारी दोस्ती में खुशियों के रंग होने चाहिए, खून से लथपथ दोस्ती मुझे नहीं चाहिए। तुम्हारे बच्चे मेरे बच्चों के समान हैं। इसके लिए कोई और उपाय मुझे बताओ। चील के इस तरह दुखी होने पर तोता और गोरी कौवा को भी कुछ समझ में नहीं आया।